जब पहला सेटिंग हुआ था, ठीक है, तो काफ़ी आराम मिला था। मिला था आराम। अच्छा, तो अभी कितना रह गया है पहला सेटिंग के बाद? अभी है इम्प्रूव है। पहला सेटिंग हुआ था एडजस्टमेंट। चलो ठीक है, अभी फिर होगा। ठीक है, माता जी पहले से कुछ कम है? हाँ ठीक है। अच्छा, चलो ना। दोनों हाथ पीछे आराम से। बस बस आराम से, शांत शांत, भी आराम से। हाथ दोनों पीछे। लंबा सांस भरना है सीने में, धीरे से छोड़ना है। सांस ल। फिर से, फिर से। हाँ, कट हो गया। चट चट बोला है ना, सुना है ना? इतना ध्यान चट हो गया। देखिए स्पाइन उठ रही है। बस बंद कर दीजिए, बंद कर दीजिए। आराम हो गई ना? अभी दर्द हो रहा था बहुत ज़्यादा, अभी कर रहे थे तभी दर्द हो रहा था। अभी एकदम शरीर हल्का हो गई ना? हल्का हो गई। हाँ ठीक ना? देखिए कितना फ्री हो गई, हल्का हो गई ना? हाँ।